ये हमें कुछ पेपर्स मिले हैं, इस पे सारे स्पाइसेस की प्रॉपर्टीज़ लिखी हैं, क्या क्या फ़ायदे हैं इनके। निकाल के खाते हैं क्योंकि उनको टेस्टी लगता है। वो इनडायरेक्टली अपना कोलेस्ट्रॉल बढ़ा रहे हैं और अपना फैट बढ़ा रहे हैं। हमको खाना नहीं है, दाल में से सांभर में से निकाल के उसको बाहर फेंकना है क्योंकि उसने ऑलरेडी खींच लिया होता है। ठीक है, कड़ी पत्ता इज द बेस्ट मेडिसिन फॉर डायबिटीज। और डॉक्टर ने आपको बोला है कि आपको डायबिटीज है, तो आपको क्या करना है, इसको करेली उसको निकालना है और उसको 4-5 दिन तक फ्रीज में रखना है, तो पत्ते उसके सूख जाएंगे। सूखने के बाद हर सुबह उठ के आफ्टर ब्रश भूखे पेट आपको 3 या 4 पत्ते सीधे चबा के खा जाएंगे। उसके बाद 5 मिनट के बाद 1 गिलास गर्म पानी पियो, अपना नॉर्मल ब्रेकफास्ट करो। लेकिन जो डॉक्टर ने आपको गोलियां दी ना वो बंद मत करो। ये पत्ते आपको कंटिन्यूस 3 महीने खाना है। 3 महीने के बाद वापस डॉक्टर के पास चले जाओ, अपना डायबिटीज चेक करो। डॉक्टर आपको बोलेंगे आपको गोलियों की जरूरत नहीं है, आपका डायबिटीज कंट्रोल में है। ठीक है, आपको डॉक्टर गोलियां स्टॉप करेंगे। लेकिन कौन से पत्ते निकालने हैं डायबिटीज के लिए, करेलू के मालूम है? करेलू मेल और फीमेल आता है मालूम? दिखाता हूँ मैं। ये जो टिप आगे से बैंड रहेगा, ये जो टिप बैंड रहता है ना आगे से, ये वाला दैट इज फीमेल वन। ठीक है, और जो टिप जो सीधा रहेगा पॉइंट टू अप टिप, दैट इज 85% मेल पत्ते मिलेंगे। तो निकालते समय ध्यान में रखिए आपको फीमेल पत्ते निकालने। तो क्यों मालूम है? सूखने के बाद आपको मालूम नहीं पड़ेगा कौन सा मेल है और कौन सा फीमेल है। हमें ये सब बता रहे हैं किससे क्या बेनिफिट है और कैसे खाना है कैसे नहीं खाना है। कौन सा है मालूम है? हल्दी। ठीक है, हल्दी ना बहुत अच्छी होती है चेहरे के लिए, फेस मास्क बोलते हैं ना हम लोग। वैसे आपको ना ऑर्गेनिक हल्दी लेनी है, आधी पिंच या 1 पिंच 25 ml मिल्क लेना है, रॉ मिल्क, उसमें डालना है 1 पिंच, मिक्स करना है और पूरे चेहरे पे 2 मिनट के लिए मसाज करनी है। 2 मिनट के बाद आप अपना चेहरा धो सकते हो, आपके चेहरे पे ना एक ग्लो आ जाएगा। लेकिन अगर आप 2 मिनट से ज्यादा मसाज करोगे तो चेहरा धोने के बाद भी आपका येलो रह जाएगा। ठीक है, ओनली 2 मिनट्स। हल्दी ग्रो होती है नीचे, ग्राउंड के नीचे। हमको तो हल्दी दिखती नहीं है, तो हमको कैसे मालूम पड़ता है हल्दी अभी रेडी है, उसको निकालना है? मालूम है? इसके सारे पत्ते ना सूख जाएंगे। जब इसके सारे पत्ते सूख जाएंगे तभी हमको मालूम पड़ता है हल्दी अंदर से रेडी है, तभी उसको निकालना है हमको और उसको बॉईल करके बाद में कट करके सुखाना है। ठीक है, तुलसी, अगर आप सुबह इसके 4 पत्ते खाओगे तो वर्क लाइक अ माउथ फ्रेशनर। तुलसी के जो ये सीड्स है ना, ये वाले, इससे बनता है तुलसी ऑयल। तुलसी ऑयल इज रियली गुड फॉर कोल्ड एंड कफ। अगर आपको कोल्ड एंड कफ बार बार हो रहा हो ना, तो आपको क्या करना है, 1 टेबलस्पून हनी लेना है, उसमें 2 ड्रॉप तुलसी ऑयल के डालने हैं और 1 टेबलस्पून आपको पीना है। आपको एटलीस्ट अगले 2-3 महीने के लिए वापस कोल्ड एंड कफ का प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आप बच्चों के लिए दे रहे कोल्ड एंड कफ के लिए तुलसी ऑयल, तो 5 साल के नीचे बच्चे है ना, उनको 1 टेबलस्पून में 1 ड्रॉप डालना है। हमारे लिए 5 साल के ऊपर कोई है ना, तो उस पर 1 टेबलस्पून में 2 ड्रॉप, क्योंकि बच्चों के लिए 1 ड्रॉप के मामले में ऑयल बहुत कॉन्सेंट्रेटेड होता है। ठीक है, तो इफेक्ट ज्यादा फास्ट करता है। टर्न अराउंड, ये वाला सिनेमन, दालचीनी। ओके, सिनेमन का पेड़ एक बार हमने लगा दिया ना, तो हमें 8 साल तक इंतजार करना पड़ता है। 8 साल के बाद हमें उसके छिलके मिलेंगे। 8 साल के बाद ये पेड़ नीचे से इतना बड़ा होगा, तभी उस पेड़ को ना हमको 1 फीट ऊपर रख के काटना है। अगर हम उसको 1 फीट ऊपर रख के नहीं काटेंगे तो सिनेमन का पेड़ वापस ग्रो नहीं करेगा। सिनेमन का पेड़ 3 बार लगता है, जब तीसरी बार सिनेमन लगेगा तभी वो मैच्योर सिनेमन होता है, तभी उसके सीड्स गिरने लगते हैं और उसके सराउंड में और सिनेमन के पौधे ग्रो करने लगते हैं। बाद में उन पौधों को निकाल के हमको एक सेफ जगह पे लगाना है। ठीक है, तो उसको कट करने के बाद उसके ऊपर ऐसे मार्क बनाने हैं हमको और उसको धूप में सुखाना है। उसके छिलके जो है अपने आप निकल आएंगे। ठीक है, छिलके निकलने के बाद ये जो अंदर का पोर्शन बचता है, ये वाला, इससे बनता है दालचीनी का तेल, सिनेमन ऑयल। सिनेमन ऑयल इज रियली गुड फॉर जॉइंट पेन्स, घुटनों का दर्द, बैक पेन, शोल्डर पेन, मसल पेन, एनी पेन। आपको क्या करना है, आप घर पे कौन सी ऑयल यूज कर रहे हो ना, कौन सी भी, ऑलिव ऑयल, कोकोनट ऑयल, सरसों का तेल, कौन सा भी, वो आपको 20 ml लेना है, उसमें 2 ड्रॉप सिनेमन ऑयल के डालने हैं, बराबर से मिक्स करना है और जिधर आपको दर्द है ना उधर आपको मसाज करनी है। मसाज करते समय ध्यान में रखिए कभी भी आपको नीचे से ऊपर मसाज नहीं करनी,
आपको ऊपर से नीचे। अगर आप नीचे से ऊपर मसाज कर रहे हो ना तो आपके जो पोर्स है वो बंद हो जाते हैं, मसाज का इफेक्ट नहीं होगा। अगर आप ऊपर से नीचे करोगे तो आपके पोर्स ओपन हो जाएंगे, मसाज का इफेक्ट ज्यादा होगा, वो तेल ना अच्छी तरह से घुल मिल जाएगा अंदर। और सिनेमन मसाज करते समय ध्यान में रखिए, अवे अवे फ्रॉम द हार्ट, ठीक है, दिल के नजदीक नहीं करनी। फैनी इसमें बनते हैं। वो पीछे है ना कैजू का पेड़ है जो बेंड हुआ है ना, वो कैजू का पेड़ है। उसका सीजन है मार्च अप्रैल मई। तो मार्च में इसको एक फ्रूट लगेगा, एप्पल लगेगा, नीचे एक नट रहता है। नट को निकाल के हम लोग बेच देते हैं फैक्ट्री में। जो फ्रूट बचता है उसको बिछाना है जमीन पे, उसको क्रश करना है। जो लिक्विड हमको मिलेगा वो एक बैरल में डाल के इधर रखना है और उधर रखना है बैरल में डाल के फॉर फर्मेंटेशन 15-20 दिन के लिए। 15-20 दिन के बाद उसमें से आधा बैरल हमको इसमें डालना है। इसको ऊपर से पैक करना है, नीचे से उसको फायर देनी है। तो पैक होने की वजह से वो डिस्टिल होकर इधर आएगा। फर्स्ट टीम हमको मिलेगी, पहली बाफ, दैट इज नॉट फैनिंग, उसे बोलते हैं हुर्राक। अगर आप मार्च अप्रैल मई में गोवा में हो ना तो आपको हर जगह हुर्राक पीने को मिलेगा। इस लाइक जूस आपको 90 ml लेना है, उसमें एक लिम्का डालना है, आपको पीना है। अगर आप चेयर पे बैठे हो ना तो आप आराम से 1.5-2 बोतल आराम से पी जाओगे, आपको लगेगा कि आप लिम्का पी रहे हो। लेकिन वो ऐसा ड्रिंक है ना, जब आप उठोगे बाइक से जाने के लिए, नहीं तो चल के जाने के लिए, तो जिस तरफ हवा जा रही है ना उस तरफ आप जाओगे। वो बाद में बहुत चढ़ता है, उसमें 4 to 5% अल्कोहल रहता है। तो अभी हमको चाहिए फैनी, तो जो हमको हुर्राक मिला है और आधा बैरल बचा है, दोनों को मिक्स करना है, वापस अंडे में डालना है, पैक करना है, फायर देना है, सेम प्रोसीजर। सेकंड स्टीम जो हमको मिलेगी, दूसरी बाफ, दैट इज कैजू फेनी, उसमें 40 to 45% अल्कोहल रहता है। एंड वी गो वन यूज फेनी एज एपिटाइजर। अगर हमको भूख नहीं लगती है ना तो खाने से पहले 15 मिनट पहले हम लोग 30 ml फेनी पीते हैं। 15 दिन के बाद आप ही रियलाइज करोगे कि आपकी जो भूख है वो बढ़ गई है। इवन अगर आप फेनी दिन में 2 पैक पी रहे हो तो बहुत अच्छी है फॉर डाइजेस्टिव सिस्टम एंड कोल्ड एंड कफ के लिए, ठीक है। लेकिन अगर आपके दिन के 8-8 पैक होने लगे तो बाद में अल्कोहल हो गया। 2 कलर का छोटे छोटे फ्रूट लगे, क्या है, हाँ ब्लैक पेपर, ठीक है। पेपर ना बहुत अच्छा होता है फॉर एसिडिटी प्रॉब्लम। किसी को एसिडिटी का प्रॉब्लम हो ना तो आपको क्या करना है, 2 ब्लैक पेपर लेने हैं, सुबह उठ के उसको क्रश करना है। जो पाउडर मिलेगा ना वो 1 गिलास पानी में डालो, वो पानी को फिल्टर करो और 1 गिलास पियो, आपको दिन भर एसिडिटी प्रॉब्लम नहीं होगा। पेपर कितने कलर में आता है, व्हाइट और ब्लैक, व्हाइट, ब्लैक, ग्रीन और एक रेड, ठीक है। लेकिन हमको पेड़ पे खाली एक ही मिलेगा, ग्रीन। वो तीनों बनाने के लिए प्रोसेस है। अगर हमको व्हाइट पेपर चाहिए तो ग्रीन को निकालना है, उसको सॉल्ट वाटर में बॉईल करना है, बाद में उसको सुखाना है, उसका ऊपर का लेयर चला जाएगा और पेपर व्हाइट बन जाएगा। अगर हमको रेड पेपर चाहिए तो जो ग्रीन से हमें व्हाइट मिलता है उसको वापस सॉल्ट वाटर में डालो, उसको वापस उबालो, उसको निकाल के वापस सुखाओ, उसका और एक लेयर चला जाएगा, पेपर रेड बन जाएगा। अगर हमको ब्लैक पेपर चाहिए तो ग्रीन से जब भी पहले हमें व्हाइट मिलता है ना उसको वापस पानी में मत डालो, उसको वैसे ही सूखने दो और पेपर ब्लैक बन जाएगा, ठीक है। टर्न अराउंड, इसे क्रश करो और स्मेल करो, क्या है बोलो। लो बेटा, क्रश करो और स्मेल करो, हाँ? और पीछे सबको दो तोड़ के थोड़ा। नहीं तो आपको अपना गरम मसाला मिलता है, हमको इस एक ही पेड़ से गरम मसाला मिलता है, इसलिए आपको सबको खुशबू अलग अलग आ रही है। किसी को जवित्र की आ रही है, किसी को तज की आ रही है। इसे बोलते हैं ऑल स्पाइस प्लांट। सारे मसाले का मिश्रण एक ही पेड़ में। ये पूरा बेरीज और फ्लावर से भर जाएगा, तभी इसके बेरीज हमको निकालने हैं और उनको 2 दिन तक सुखाना है। रेड कलर बेरीज आते हैं उसको। 2 दिन के बाद बेरीज, फ्लावर्स और पत्ते तीनों को एक साथ ग्राइंड करना है, हमारा गरम मसाला रेडी हो जाएगा, ठीक है। ऑल स्पाइस प्लांट बोलते हैं इसे। सबसे महंगा स्पाइस इलायची, कार्डमम। ग्रीन कार्डमम का ना छिलका, खाली छिलका 1 या 2 छिलके बीज नहीं डालना है, दूध में डालना है, दूध को उबालना है और वो दूध बच्चों को देना है पीने के लिए। ऑर्गेनिक कार्डमम, ग्रीन कार्डमम, उनकी मेमोरी शार्प हो जाएगी, ठीक है। कार्डमम ना ग्रो होता है इधर से, दिखाता हूँ आपको। इधर से एक ऐसा शूट बाहर निकलता है, इधर से एक शूट निकलेगा, वो शूट को ना फ्लावर्स लगेंगे। फ्लावर्स लगने के बाद उसके नीचे हमको सुपारी के पत्ते नहीं तो नारियल के पत्ते बिछा के रखने हैं और उन पत्तों के ऊपर ना ढेर सारा पानी छिड़कना है। तो पानी छिड़कने की वजह से उन पत्तों को ना 3-4 दिन में एक गंदा स्मेल आएगा। वो स्मेल से उधर अट्रैक्ट होगी चींटी, रेड कलर हमको काटती है ना, वो पूरी पत्तों के ऊपर भर जाएगी और जो इधर से फूल निकले सारे उसको बार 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 खाएगी। तभी जाके इलायची धीरे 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 ग्रो करने लगेगी। हम लोग इलायची का पेड़ लगा सकते हैं लेकिन उसको पॉलिनेट करते हैं चींटी, ठीक है। मार्केट में आप बड़ी इलायची खरीदते हो, वो लोग क्या बोलते हैं वो बहुत महंगी है। एक्चुअली बड़ी इलायची बहुत सस्ती है, वो लोग प्रोसेस नहीं करते। तीसरे सबसे महंगा स्पाइस इलायची है, तीसरा स्पाइस। लेकिन ग्रीन कार्डमम छोटी वाली जो चींटी बनाएगी वो, ठीक है।
छोड़ देना, तभी जाके वेनिला पॉड जो है ना धीरे धीरे ग्रो करेगा। उसको हैंड पॉलिनेशन की जरूरत है। अगर हमने ये नहीं किया तो फूल सूख के मर जाएगा, लेकिन हमको वेनिला नहीं मिलेगा। ये दिख रहा है लगा है वो रेड कलर, एक ग्रीन, ग्रीन से बाद में रेड होती है। इसकी साइज इतनी है, ज्यादा नहीं बढ़ेगी। पेरी पेरी। हाँ, पहले गोवा के ऊपर ना पोर्टुगीज लोग रूल किया करते थे, तो पोर्टुगीज लोग ये चिली लेके इधर आए थे। इसे बोलते हैं पेरी पेरी चिली। ये नॉर्मल चिली से 1500 टाइम स्पाइसी है। अगर हमको इसको यूज करना है तो पेरी पेरी को निकालना है और उसको सुखाना है। सूखने के बाद एक 25-30 पेरी पेरी 1 लीटर तेल में डाल के रखो, जो आप घर पे यूज करते हो तेल, क्रश करके डालो। 20 दिन के बाद आपका तेल रेडी हो गया फॉर स्पाइसी फूड। जब भी आपका मन करे कि आज स्पाइसी खाना खाना है तो उस तेल में खाना मत बनाओ, नॉर्मल तेल से खाना बनाओ। उसके बाद पेरी पेरी तेल के अगर 3 ड्रॉप आप खाने में डालोगे तो 6 लोगों का स्पाइसी खाना बनेगा। ठीक है, हमारा टूर अभी तक खत्म